जय जगन्नाथ। चलतु आज गोटे चिकेन गोटे रेसिपी आपण मान सहित सेयार करी। तो ये मुझे भलिकी धोई दाकि लुण हल्दी लंका गुंड करी पाउडर चिकेन मसला आपको सब भलिकी गोले गाली देकी तादे टिके लेंबू भी मुझे चुपुड़ी देइछि। चाहिए दही भी ऐड करें। ये सोरिष तेल भी मसला देखो अदा रसुण टमाटो आ कि पाचिला लंका बहुत टेस्ट हुए आ धनिया पत्र ताको मु सब ग्राइंडिंग कर देइछि। आ गोटा धनिया भी मुझे ताको भलिकी देखो दरटे एमती बाटे बिना पानी रे बाटे देखिए बहुत बढ़िया टेस्ट आस ताकू भी आईटी मु पियाज भी छाणिकी रखी भाजिकी ताकू भी मुझे चिकेन पकई देइछि। मसला आ पियाज भजा ताकू भलिकी गोले गले किस समय छाड़दबा। चलते एपटे टे आलू भी फ्राए करदे आप मैंने चाहिए आलू स्किप करेंगे। आमर तो ओडिया आलू बिना किसी ना ये गोटा मसला सब छेचिकी पकई देती पियाज कटा टिके ये हलदी लंका गुंड पकई देती कलरटा भल आसपर मारिनेट रखि चिकेन को ये मुझे पकईदेली। बास एथर किसी ना घोड़े थो टे मझे मझे कसुव ये देखो मोर पूरा कषि ही आसला। एने मो कंचा लंका दुईटा छाड़ी ये भल फ्लेवर आसो। गरम पानी निहाती देवे तब लुण तब गरम मसला तब धनिया पत्र ये देखो चिकेन केम देखा बढ़िया देखा ना कलरटा के मस्त आस। भल लगे निश्चय सब्सक्राइब रोजी। जय जगन्नाथ।